अपने रक्षा का दिन मनाती है. It's really great joy for us to celebrate the resurrection. और हम सब के लिए बड़े ही आनंद की बात है कि हम लोग ये पुनरुत्थान का दिन मना रहे हैं. Amen. And we know that God died for our sin. और हम जानते हैं कि परमेश्वर जो है हमारे पापों के लिए मारे गए. And he resurrected from the dead. और वो मरे हुए में से जी उठे. And you know, and the power of the cross. और जो क्रूस का जो सामर्थ है. It's not the ordinary. ये कोई साधारण सा सामर्थ नहीं है. But the cross is powerful. लेकिन क्रूस सामर्थी है. The power of the cross. और क्रूस का वो सामर्थ. Is in the cross. There's a great exchange took place. और देखिए क्रूस में एक बहुत ही बड़ा अदला बदला हुआ था. And when each one of us we will understand about the power of cross. और हम में से हर एक जन उस क्रूस के सामर्थ को समझ जाएंगे. That will help the church. To live the easy life. तो फिर ये मर्टेली की मदद करेगा कि वो एक आसान से जीवन को जिए. Because Jesus died in the Calvary cross. क्योंकि यीशु कलवरी क्रूस पे मरा. After 3 days and 3 nights. अब 3 दिन और 3 रात. The Bible says he resurrected from the dead. बाइबल कहता है कि वो मरे हुए में से जी उठा. In the world they calculate. They says that the like around the Friday 3 o'clock he just. Give his life. अगर जब ये संसार जब उसका हिसाब करती है तो वो बोलते हैं कि वो शुक्रवार के दिन में 3 बजे मरे. And after that we see the early in the morning the Sunday he rose from the dead. और उसके बाद हम देखते हैं कि इतवार की सुबह सुबह ही वो मरे हुए में से जी उठे हैं. Amen. And if we count that, if we see the calendar, the today's calendar. अगर आप आज के कैलेंडर को देखेंगे तो. It will not finish the 3 days and 3 nights. देखिए कैलेंडर को अगर आप अपने हिसाब से करेंगे तो ये 3 दिन 3 रात तक नहीं हुआ है. But we don't have to fight for that. लेकिन हमें इस विषय में लड़ने की जरूरत नहीं है. हम जानते हैं. And also we know that he resurrected from the dead. और हम ये भी जानते हैं कि वो मरे हुए में से जी उठा है. Amen. Amen. So that is the power of the cross. और वो है एक वो क्रूस का सामर्थ. If you turn your Bible, the book of Romans chapter 8 verse 11. अगर आप रोमियो 8:11 देखेंगे. It says, and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you. और देख 8:11 में यूँ कहता है कि Anybody, if you find it, you just read it. The Bible says, and the spirit of him who raised Jesus from the dead is living inside of you. यदि उसी का आत्मा जिसने यीशु को मरे हुओं में से जिलाया तुम में बसा हुआ है तो. He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body through the spirit who lives in you. जो जिसने मसीह को मरे हुओं में से जिलाया वह तुम्हारी नश्वर देह को भी अपनी आत्मा के द्वारा जो तुम में बसा हुआ है जिलाएगा. He's talking about the Holy Ghost. और यहाँ पर ये पवित्र आत्मा के विषय में बात कर रहा है. When we see this in the death, in the tomb. और देखिए ये पवित्र आत्मा के विषय में बात कर रहा है जो यीशु के साथ कब्र में गया था. And he raised him from the dead. और उसको मरे हुए से जिलाया था. And the Bible says the same spirit is living inside of you and me. और बाइबल कहता है कि वही पवित्र आत्मा वही आत्मा आपके और मेरे अंदर रहता है. And he will give the life to your and my mortal body. और वो आपके और मेरे नाशवान शरीर को ये जीवन देगा. What a wonderful spirit we have. और देखिए हमारे पास The same spirit who raised Jesus from the dead. अब वही आत्मा जिसने यीशु को मरे हुए में से जीवित किया. Every step of our life is living with us. हमारे जीवन के हर एक कदम में वो हमारे साथ रहता है. Hallelujah. Hallelujah. Then he help our mortal body also to alive. और फिर वो हमारे इस नाशवान शरीर को भी जिंदा होने में मदद करता है. If you turn your Bible, the book of Colossians chapter 2 verse 15. अगर आप कुलुसियों 2 का 15 He said he had this with the power and authority he had public declared of them, the trumpet over them by the cross. The Colossians 2 verse 15. और दूसरों का 15 यूँ कहता है कि और उसने प्रधानताओं और अधिकारों को ऊपर से उतार कर उनका खुला खुला तमाशा बनाया और क्रूस के द्वारा उस पर जय जय की बाइबल says because of cross. ये बाइबल कहता है कि क्रूस की वजह से. The cross which we saw today. वो क्रूस जो आज हमने देखा. As a simple picture. वो एक बहुत ही साधारण But once you and I we understand about the power of cross. लेकिन एक बार जब आप और मैं उस क्रूस के सामर्थ को समझ
समझ जाएंगे. The Bible says that cross destroyed the power of devil. बाइबल कहता है कि उसी क्रूस ने शैतान के सामर्थ्य को नाश किया. Because he has finished the work of salvation in the cross. क्योंकि उसने उद्धार के उस काम को उस क्रूस पे पूरा किया. And the Bible clearly says over them, he says over them by the cross. और वहाँ बाइबल साफ साफ कहता है कि उन सब के ऊपर क्रूस के द्वारा. So the cross is powerful. इसीलिए जो क्रूस जो है वो बहुत सामर्थी है. If you and I we understand about the cross. अगर आप और मैं उस क्रूस के विषय में अगर समझ जाएंगे तो. We really understand about the resurrection. तो हम वाकई में रिजरेक्शन यानी कि पुनरुत्थान के बारे में समझेंगे. Jesus is no more in the tomb. यीशु अब कब्र में नहीं है. The tomb is empty. वह कब्र खाली है. He destroyed the work of devil. उसने शैतान उसने शैतान के काम को नाश किया और वो मरे हुए में से जी उठा. अथॉरिटी एंड पावर विच द एडम वॉज लॉस्ट इन द गार्डन. और वो अधिकार और सामर्थ्य जो आदम ने उस बगीचे में घुमा दिया था. बाइबल से थ्रू द कैल्वरी क्रॉस. बाइबल कहता है कि कैल्वरी क्रूस के द्वारा क्राइस्ट टुक बैक दैट अथॉरिटी. बाइबल कहता है कि उसी और वो चीजें जो आप और मैंने घुमा दिया था through Adam, उस आदम के द्वारा through Jesus Christ, ईश्वर के द्वारा we get back all the authority. हमको वो सारे अधिकार वापस मिल जाते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Through the power of cross. और वो उसका क्रूस के सामर्थ्य से हुआ. Cross is not the simple thing. ये क्रूस जो है कोई साधारण सा चीज नहीं है. When you read the First Corinthians chapter 1 verse 18, अगर आप पहला कुरिन्थी 1 का 18 what the Bible says. He says, for the message of the cross is the foolishness. He says, to those who are perishing, but for whom are being saved is the power of God. क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के लिए मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए परमेश्वर का सामर्थ्य है. The people who don't understand or the people who don't know about the salvation. और वे लोग जो उद्धार के बारे में जानते नहीं, जिनको समझ में नहीं आता, about Jesus, जो यीशु के बारे में नहीं जानते, the cross is just like the foolishness for them. और ये क्रूस जो है उनके लिए मूर्खता भरी बातें हैं. The talk is just like the piece of wood. और देखिए वो इस तरह से बात करते हैं कि वो एक लकड़ी का टुकड़ा हो. But for us, लेकिन हमारे who have accepted Jesus as their personal Lord and Savior, हमारे लिए जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धार करता और प्रभु वो क्रूस जो है वो परमेश्वर का सामर्थ्य है. Hallelujah. It's the power of God. ये वो परमेश्वर का सामर्थ्य है. It's the power of God. ये परमेश्वर का सामर्थ्य है. Many people is the using the cross as a fashion. आजकल बहुत सारे लोग जो क्रूस है उसको फैशन के रूप में इस्तेमाल करते हैं. Nothing is wrong. देखिए कोई गलत नहीं है. You can put it here. आप यहाँ लगा सकते हैं. Many people put it here. कुछ लोग यहाँ लगाते हैं. I will not encourage you to put it here. और देखिए मैं आपको उत्साहित नहीं करूँगा कि आप इसको यहाँ लगाएं. Otherwise, all my young boys will be there. They want to put the hole and they want to put the ring. I'm not going to encourage. अगर मैंने उत्साहित किया, अगर encourage किया तो हमारे सारे लड़के यहाँ पे लगा लेंगे उसको. Don't misunderstand. देखिए आप गलत है मेरा. And I'm not against of that also. देखिए मैं इसके विरुद्ध में भी नहीं हूँ. Because many people do. क्योंकि बहुत सारे लोग करते हैं. But once you put the cross, you have to understand. लेकिन एक बार अगर आपने उस क्रूस को लगा दिया तो आपको समझना है. There are some young guys sitting in the bar and drinking. और देखिए कुछ जवान लड़के हैं जो बार में बैठते हैं, पीते हैं. And they were drinking. और वो लोग पी रहे थे. And they all put the cross like this, the big big cross in the neck. और उन्होंने उस सभी ने गले में तो बड़ा बड़ा क्रॉस लगाया हुआ था. And one man walked towards them. और एक आदमी उनके पास जा गया. And asked them. और उनसे पूछा. What cross it is? ये क्या क्रॉस है? What kind of cross? ये किस तरह का क्रॉस है? And those young guys, they could not reply. तो ये जो जवान लड़के थे वो जवाब ही नहीं दे सके. Then the man asked them. और फिर उस आदमी ने उनसे पूछा. He said, is it the same cross where Jesus hanged or is it the same cross where the thief were hanging? वो आदमी उनसे पूछता है क्या ये वही क्रॉस है जहाँ पे यीशु को लटकाया था या फिर वो क्रॉस है जहाँ पे दोनों चोरों को लटकाया था. Because thief also were hanged in the right and left with the cross with Jesus Christ. क्योंकि यीशु के साथ साथ दाहिने और बाएं और चोरों को भी
उन्हें क्रूस पर लटकाया गया था. Doing like this will not bring any benefit. और देखिए कि इस तरह से करना कोई लाभ नहीं लाएगा, कोई फायदा नहीं होगा. We have to understand the power of the cross. देखिए हमें उस क्रूस की सामर्थ्य को समझना है. Bible says. बाइबल कहता है. For us who believe in the Jesus Christ. हम लोग जो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करते हैं. Is the power of God. ये क्रूस उन लोगों के लिए परमेश्वर का सामर्थ्य है. Hallelujah. Hallelujah. So you and I, we have to understand the power of cross. इसीलिए आपको और मुझको क्रूस के सामर्थ्य को समझना है. Amen. Cross has the power. क्रूस में सामर्थ्य है. As the work of salvation was finished. क्योंकि वहाँ पर उद्धार का काम पूरा हुआ था. Almost the half of the work was done in the Calvary cross. हम कह सकते हैं कि आधे से ज्यादा जो काम जो है कैलवरी क्रूस में खत्म हुआ था. When he surrendered his life. और जब उसने अपने जीवन को त्याग दिया. When he gave his life. जब उसने जीवन को त्याग दिया. Many people say Jesus went to heaven. अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि यीशु स्वर्ग में चलेंगे. No, he did not went to heaven. लेकिन वो the Bible say he went to hell. और देखिए उस समय वो स्वर्ग में नहीं गए. बाइबल कहता है कि वो उस समय अधोलोक में गए. To finish the rest of the work. बाकी बचे हुए काम को पूरा करने के लिए वो अधोलोक गए. Many of you might have question. और आप में से बहुतों का ये सवाल होगा. Many people use that word when he says Father, take my spirit. अब बहुत सारे लोग इस वचन को इस्तेमाल करके कहते हैं जहाँ पे यीशु ने कहा है कि पिता मेरी आत्मा को ले. Yes, he told in the scriptures, take my spirit. देखिए वो वचन में हम देखते हैं यीशु ने कहा है कि मेरी आत्मा को लो. And many people says he went to heaven. और फिर बहुत सारे लोग इसका इस तरह से मतलब निकाल के कहते हैं कि वो स्वर्ग में चले गए. He says that take my spirit doesn't mean that his spirit went to heaven. और देखिए कि हाँ यीशु ने कहा कि मेरी आत्मा को ले, पिता मेरी आत्मा को ले, इसका मतलब ये नहीं है कि उस वक्त वो स्वर्ग गए. You might thinking how you say that, Pastor Samuel. और फिर आप सोच रहे होंगे कि पास्टर सैमुएल आप ही कैसे कह सकते हैं. I can give you the proof with the Bible. और मैं आपको बाइबल से ही आपका प्रमाण दूंगा. Because when in the third day when Jesus resurrected from the dead. क्योंकि जब तीसरे दिन यीशु मरे हुए में से जी उठे. The Bible says that Peter early in the morning he went to the tomb. और फिर बाइबल कहता है कि जब पत्रस जो है सुबह सवेरे उस कब्र में गए. He found the stone was rolled. और उसने देखा कि वो जो पत्थर जो था जो उस कब्र के मुंह में लगा था वो हटा हुआ था. Was empty. और वो कब्र खाली था. He went towards the friends. और फिर वो अपने दोस्तों के पास दौड़ते गए. Mary and Magdalene they all run. और मरियम और मगदलीनी जो है वो सभी दौड़ के आए. And when Mary came, he found that nothing was there in the tomb. अच्छा मरियम ने देखा, उन्होंने देखा कि कब्र में कुछ नहीं था. And they were searching Jesus Christ. अब वो यीशु को ढूंढ रहे थे. And there was the man just came to him. और वहाँ पे एक आदमी आया जो उनके पास आया. And Mary thought he was a gardener. और फिर मरियम ने सोचा कि वो गार्डनर है, बगीचे का देखभाल करने वाला है. But when he realized that he's the Jesus. लेकिन जब उन्होंने इस बात को जाना कि वो यीशु है, अब वो उसको छोड़ना चाहती थी. And what Jesus says, तो यीशु ने क्या कहा उस पर? Do not touch me. कि मुझे मत छो. Because I still did not rise to my father. क्योंकि मैं अभी भी अपने पिता के पास स्वर्ग में नहीं गया. Because he did not went to heaven, he went to the tomb. क्यों? He went to the hell. क्योंकि वो स्वर्ग में नहीं गया था, बल्कि वो अधोलोक गया था. He told Jesus, he told to the father, take my spirit. और देखिए यीशु ने पिता से कहा कि पिता आत्मा को ले. It's been do whatever you want. इसका मतलब ये है कि पिता इससे जो तो चाहे वो कर. This was Jesus, God the Father has done and sent him in the hell so he can finish the rest of the work of salvation and destroy the power of death and come out resurrected from the dead and take that key back. Hallelujah. और देखिए इसीलिए पिता परमेश्वर ने उनको नर्क में अधोलोक में भेजा ताकि वो वहाँ पे जाकर वो उद्धार के बचे हुए कामों को पूरा करे और वहाँ पर वो शैतान को हरा कर वहाँ से हमारे वो चाबी को उस कुंजी को बाहर लेकर आए. For us is the power of God. और देखिए हमारे लिए ये क्रूस जो है सामर्थ्य है परमेश्वर का. हालेलुया. If you understand the power. अगर आप उस सामर्थ्य को समझते हैं तो. If you understand about the cross. अगर आप उस क्रूस को समझते हैं तो. It's the power of God for each one of us who have accepted Jesus as their personal Lord and Savior. ये हर उस जन के लिए जिसने प्रभु यीशु मसीह का अपना उद्धार करता अपना प्रभु करके जाना है उन लोगों के लिए क्रूस जो है वो परमेश्वर का सामर्थ्य है. He destroy all the power of devil through the Calvary cross. इस कैलवरी क्रूस से उसने शैतान के सारे सामर्थ्य का
नाश किया है. ग्रेट एक्सचेंज टू प्लेस इन द कैलवरी क्रॉस. इसीलिए उस क्रूस में बहुत ही बड़ा अदला बदला हुआ है. ग्रेट एक्सचेंज टू प्लेस इन द कैलवरी क्रॉस. उस क्रूस में बहुत ही बड़ा अदला बदला हुआ है. आई वॉन्ट टू टेल यू दिस मॉर्निंग वेरी क्विकली व्हाट जीसस बिकेम एंड व्हाट वी बिकेम थ्रू द कैलवरी क्रॉस. मैं आज की सुबह में आपको जल्दी से बताना चाहता हूँ कि उस कैलवरी क्रूस के द्वारा यीशु क्या बना और उसने आपको क्या दिया. ही बिकेम. वो खुद क्या बना. एंड व्हाट वी बिकेम. और हम क्या बने. आमेन. द फर्स्ट थिंग आई वांट टू टेल यू. पहली चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ. जीसस बिकम ए सन ऑफ मैन. कि यीशु जो है मनुष्य का पुत्र बना. ही बिकम ए सन ऑफ मैन. वो मनुष्य का पुत्र बना. सो यू एंड आई वी कैन बिकम ए सन ऑफ गॉड. ताकि आप और मैं परमेश्वर की बेटियों बेटियों बने. ग्रेट एक्सचेंज टू प्लेस इन द कैलवरी क्रॉस. उस कैलवरी क्रॉस से बहुत ही महान और बड़ा अदला बदला हुआ. जॉन चैप्टर 1 वर्स 12 सेज. और ये आपको मिलेगा यूहन्ना 1:12 कहता है. फॉर टू ऑल हु डिड रिसीव हिम हु बिलीव इन हिज नेम ही गेव हिम टू राइट टू बिकम ए सन ऑफ गॉड. और यहाँ पे यूहन्ना 1:12 कहता है कि परंतु जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया. Amen. He gave them right to become a son of God. और उसके उन्होंने उसे उन लोगों को परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया. This earth, और देखिए यीशु इस संसार में as आया. As a natural God, और देखिए he become a son of man. और देखिए कि वो यीशु जन्म लेकर वो मनुष्य का पुत्र बनकर आया. So whoever believes in him, ताकि जो कोई उस पे विश्वास करे, will become a son of God. वो परमेश्वर की संतान बने. What an exchange took place in the Calvary cross. सोचिए उस कैलवरी क्रूस में कितना बड़ा exchange बदलाव हुआ था. Calvary cross. जो बदलाव जो कैलवरी क्रूस में हुआ. You and I will become a son of God. और उस बदलाव की वजह से आप और मैं not ordinary people. तो हम कोई साधारण लोग नहीं हैं. We are the son of God. हम लोग परमेश्वर की संतान हैं. The sons and daughter of living God. हम जीवित हैं परमेश्वर की बेटी और बेटियां हैं. Who is the creator of this world. जो इस संसार के रचयिता है. Who has died for my sin. और जो हमारे पाप मेरे पापों के लिए मरा. And great exchange took place in the Calvary cross. और कैलवरी क्रूस से बहुत ही महान और बड़ा अदला बदला हुआ. Hallelujah. Hallelujah. The cross was the place where great exchange took place. और देखिए क्रूस वो जगह है जहाँ पर बहुत ही महान अदला बदला हुआ, लेना देना हुआ. The work of salvation was done there. उद्धार का जो काम है वहीं पे किया गया. The second thing I want to tell you, he became a sin for us. कि वो हमारे लिए पाप बना. Jesus himself is become the sin for us. यीशु खुद हमारे लिए पाप बना. So that we may become a righteous of God. ताकि हम लोग परमेश्वर की धार्मिकता बन जाए. When he hang on the cross, क्योंकि जब वो क्रूस पे लटकाए गए, all human wing in him. जब वो क्रूस पे लटकाए गए तो उन्होंने सारी मनुष्य जाति को अपने अंदर ले लिया. Through the Calvary cross, उस कैलवरी क्रूस के द्वारा, each one of us, whoever believes in him, और हम में से हर एक जन जो उस पे विश्वास करता है, become a righteous of God. तो हम सभी तो परमेश्वर की धार्मिकता बन गए. Second Corinthians 5:21. और दूसरा कुरिन्थी 5 He says, for our sake, he made him to be sin, who knew no sin. यहाँ कहता है कि जो पाप से अज्ञात था, उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया. Amen. So that in him we might become a righteous of God. कि उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाए. What the Bible says? Bible क्या कहता है? He says, for our sake. कि हमारे लिए. Amen. He said, everybody says, for my sake. For my sake. Amen. Amen. He says, he made him to be sin. और यहाँ लिखा है कि मेरे हमारे पाप से जो पाप से अज्ञात है, मेरे पाप की वजह से वो पाप बनाया गया. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. He says, who knew no sin. वो जो पाप से अज्ञात था, जो पाप there was no sin. देखिए उसमें कोई पाप नहीं था. But because of you and me, लेकिन आपके और मेरे वजह से, बाइबल कहता है, become a sinner. बाइबल कहता है कि वो पापी बना. Why? क्यों? Why? क्यों? The Bible says, बाइबल कहता है, so that in him, बाइबल कहता है ताकि उसमें होकर, we become a righteous of God. कि हम परमेश्वर की धार्मिकता बन जाएं. Without in him, अब अगर उसमें अगर हम नहीं है,
उसमें हुए बगैर हम कभी भी परमेश्वर की धार्मिकता नहीं बन सकते. People who are still did not accept Jesus as their personal Lord and Savior. इसीलिए वे लोग जिन्होंने अभी तक प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता प्रभु करके नहीं माना है. You welcome Jesus in your heart. अगर आप यीशु को अपने हृदय में अगर स्वागत करते हैं तो. As your personal Lord and Savior. आप प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता and the Bible says, अपने प्रभु करके स्वागत करते हैं तो. In Him you will become a righteous of God. तो बाइबल कहता है कि उसके होकर आप परमेश्वर की उन लोगों के लिए क्रूस जो है वो मूर्खता है. But for us is the power of God. लेकिन हमारे लिए वो परमेश्वर का सामर्थ्य है. Hallelujah. The third thing he says. तीसरी बात उन्होंने कहा. He took all our curse. कि उसने हमारे सारे शाप को ले लिया. He took all our curse. कि उसने हमारे सारे शाप को ले लिया. So we can enjoy the blessing of God. ताकि हम परमेश्वर की आशीष का आनंद ले सके. What a great exchange took place in the Calvary cross. The one person took all our curse. एक आदमी ने वो हमारे सारे पापों को through the Calvary cross, great exchange took place. एक बहुत ही बड़ा अदलाव बदलाव हुआ. So we can enjoy the blessing of God. ताकि हम लोग परमेश्वर की आशीष का आनंद ले सकें. The book of Galatians chapter 3 verse 13 says. गलाती 3 का 13 कहता है. The Bible says Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. He says for us. बाइबल कहता है कि मसीह ने जो हमारे लिए शापित बना हमें मोल लेकर व्यवस्था के शाप से छुड़ाया. What the Bible says? बाइबल क्या कहता है? He became a curse for us. बाइबल कहता है कि वो हमारे लिए शापित बना. For whom? किसके लिए? For you and for me. आपके और मेरे लिए. Because if for it is written, the curse is everyone who hang on the cross. क्योंकि लिखा है कि हर वो जन जो क्रूस पे लटकाया जाता है वो शापित है. God, He took all our curse. इसीलिए परमेश्वर ने हमारे सारे शाप को ले लिया. And hang on the cross. और वो क्रूस पे लटकाया गया. Amen. Amen. So you and I, we can enjoy the blessing of God. ताकि मैं और आप परमेश्वर की आशीष का आनंद ले सकें. Does anybody read the verse 14 also? अब कोई से 14 में पढ़ कोई पढ़े. The Bible, just read it. Verse 14. But 3:14. Galatians 3:14. We read 3. 13 and 14. What it says? The blessing which was belongs to Abraham reached to Gentiles through Jesus Christ. यहाँ लिखा कि यह इसलिए हुआ कि अब्राहम की आशीष मसीह यीशु में अन्य जातियों तक पहुँचे. Amen. We were the unbelievers. हम लोग अन्य जाति थे. But moment we accepted Jesus. जिस समय जिस क्षण हमने यीशु को ग्रहण किया. Through the Calvary cross. Calvary cross के द्वारा. Whatever blessing God gave to Abraham. जो कुछ भी आशीष परमेश्वर ने अब्राहम को दिया था. It came to Gentiles through Christ Jesus. यीशु मसीह के द्वारा वो सब आशीषें अन्य जातियों के बीच में आई. Hallelujah. We were unbelievers. लेकिन हम लोग अन्य जाति थे. But moment we accepted Jesus. लेकिन जिस समय हमने यीशु को ग्रहण किया. Which God gave to Abraham, it came to you and me through the power of cross. और देखिए कि जब हमने यीशु को ग्रहण किया तो फिर जो आशीष परमेश्वर ने अब्राहम को दी थी उस क्रूस के सामर्थ्य के द्वारा वो आशीष हम पर आई. The people who have accepted Jesus. अब वे लोग जिन्होंने यीशु को ग्रहण किया माना है. We are blessed, my friend. क्योंकि हम लोग आशीषित हैं मेरे. We are blessed. हम लोग आशीषित हैं. Only the thing we have to understand the power of cross. हमें सिर्फ यही बात समझने की जरूरत है कि great exchange took place. Great exchange took place. वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा अदलाव बदलाव हुआ. Just to understand the power of cross. इसीलिए हमें इस क्रूस के सामर्थ्य समझना है. This is not the ordinary thing, my friend. देखिए मेरे प्रिय लोगों, असाधारण सा बात नहीं है. Jesus shed His precious blood in that Calvary cross. उस कैल्वरी क्रूस पे यीशु ने अपने बहुमूल्य लहू को बहाया. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The cross is not ordinary. क्रूस जो है कोई साधारण सा
चीज नहीं है. Amen. The picture which was hanging on your and my walls. और देखिए कि वो जो फोटोज जो होते हैं जो आपके मेरे घरों की दीवारों में That's the picture only. वो सिर्फ एक चित्र है. That is not the real picture of Jesus also. और वो यहाँ पे यीशु का कोई सही चित्र भी नहीं है. That is not the there is we simply see that Jesus doing like this. And hanging like that, some blood was coming out, some from here, some from hand, some from feet. And his face is smiling very beautiful, very nicely. That is not the alternate picture of Jesus. और देखिए हमारे घरों की दीवारों में जो फोटो है वहाँ पर आप देखते कि यीशु ऐसे लगता है, थोड़ा सा लहू यहाँ से, थोड़ा लहू यहाँ से, थोड़े खून जो है हाथ और पैरों से जा रहे हैं और यीशु मुस्कुराकर ऐसे लेट के सोया हुआ है. लेकिन ऐसा नहीं है, वो यीशु का सही पिक्चर नहीं है. Book of Isaiah 53, read the John chapter the 19, you will see the pictures of Jesus Christ. देखिए आप यमुना 19 और यशायाह 53 अध्यायों को पढ़ेंगे, वहाँ पे जाकर आप देखेंगे यीशु के सही चित्र को वहाँ पर देखेंगे. Find those things in the Bible. आप वो सारी चीजें बाइबल में पाएंगे. He took our curse. हमारे लिए वो पाप बना. And the Bible says so we can enjoy the blessing of God. बाइबल कहता है ताकि हम लोग परमेश्वर की आशीष का आनंद ले सके. What a great exchange took place in the Calvary cross. देखिए उस कैलवरी क्रूस में कितना बड़ा और महान बदला हुआ. Amen. The fourth thing I want to tell you. और चौथा चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ. All our sickness in his body. उसने हमारे सारे रोगों को बीमारियों को अपने शरीर में ले लिया. All our sickness in his body. हमारी बीमारियों को उसने अपने शरीर में ले लिया. And he gave his healing. और उसने अपनी चंगाई को दिया. Hallelujah. He became sick for us. और देखिए वो हमारे लिए बीमार बना. The Bible says when he was in the cross. बाइबल कहता है कि जब वो क्रूस पे था. He did not look like man. वो मनुष्य की जैसा दिखना भी नहीं था. His face was looked like the river of blood. उसका जो शरीर जो चेहरा जो था वो खून की नदी की तरह था. Bible says when people saw him, they turned their face. और बाइबल भी बताता है कि जब लोगों ने यीशु को देखा तो उन्होंने अपने मुंह को से फेर लिया. He did not look like man. क्योंकि वो मनुष्य की जैसा इंसान से दिखता भी नहीं था. The river of blood. उसके चेहरे से पूरा खून की नदी बह रही थी. 39 stripes in his back. अपने पीठ पे उसने 39 कोड़ों की चोट को लिया. And in the Jew culture. और देखिए यहूदी जो संस्कृति में. They give the 39 stripes. अब कहते हैं कि जब वो 39 कोड़े जब उसको दिए गए. जब देते हैं. जब देते हैं. Give the 39 stripes. People usually die. और देखिए कि अगर 39 कोड़े अगर किसी को मारा जाए तो लोग जो है वो वही मर जाते हैं. And that was the different type of stripe. अब वो जो कोड़ा जो था वो अलग ही तरीके का कोड़ा था. In the Bible, the history says every time they were strike him, every time the new womb was coming out from his body. और देखिए कि वही बता इस बाइबल बताते हैं कि जितनी बार हर एक बार जब उसके पे कोड़ा बरसा रहे थे तो नई चोट उसके उसकी वजह से we are enjoying the good health. वो होने की वजह से आज हम अच्छे स्वास्थ्य का आनंद ले रहे हैं. Amen. Because that's the Bible says. यही बाइबल बताता है. In Isaiah chapter 53. यशायाह 53 में. Verse 3 and 4. यशायाह 53 का 3 और 4 कहता है. Amen. We don't have time to read all the scriptures today. देखिए हमारे पास समय नहीं है. You can write it down in your notes. आप अपने नोट्स में लिख सकते हैं. And you will see that by the stripe of Jesus we are healed. हम वहाँ पे देखेंगे कि यीशु के कोड़े खाने से हम चंगे हुए हैं. Amen. After that, the fifth point I want to tell you. पांचवा पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ. Poor for us. कि वो हमारे लिए दरिद्र बना. So in him we become a rich. ताकि हम उसमें होकर संपन्न बन जाए. Amen. He become a poor for us. वो हमारे लिए गरीब और दरिद्र बना. We can become a rich. ताकि आप और मैं संपन्न और धनी बन जाए. When he hang on the cross. जब वो क्रूस पे लटकाया गया. In the picture we see he put some kind of small clothes. और देखिए वो फोटोज में भी हम देखते हैं कि उसे छोटा सा ऐसा कपड़ा लपेटा हुआ है. But the Bible says he was full naked. लेकिन बाइबल कहता है कि वो पूरी तरीके से नंगा था. Soldier take out his clothes. और जो सैनिक थे उन्होंने उसके कपड़े को भी ले लिया. And the distribute. और उन्होंने अपने में बांट दिया उसके कपड़े. He was totally naked in the Calvary cross. He become totally poor for the human wing. और देखिए कैलवरी क्रूस में वो पूरी तरीके से नंगा था. मतलब कि वो पूरी तरीके से हमारे लिए कैलवरी क्रूस पे दरिद्र बना, गरीब बना. So
you and I, ताकि आप और मैं, we become a rich. तो आप और मैं धनी बन जाए, संपन्न बन जाए. The second Corinthians 8 verse 9. और दूसरा कुरिन्थी 8 का 9. He said, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that through he was rich, and for our sake he became a poor, so that you by his poverty might become rich. तुम हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह जानते हो कि वह धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया, ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम धनी हो जाओ. Listen what the Bible says, for, he says, it for your sake. और यहाँ कहता है कि हमारी वजह से या तुम्हारी वजह से. What it says, for our sake. कि वह हमारी वजह से, हमारे लिए. Amen. Become poor, वो हमारे so that you by his poverty might become rich. देखिए हमारे लिए वो कंगाल बना, ताकि उसकी कंगाली की वजह से हम धनी बन जाएं. The exchange took place. और देखिए बहुत ही बड़ा अदला बदला हुआ. And he has done all those things for you and for me. अब वो ईश्वर ने सारी चीजें आपके और मेरे लिए किया. So no more poverty. तो अभी और कोई गरीबी नहीं. Now listen. ध्यान से सुनिए. Rich doesn't mean all the time to have money. इसका मतलब हमें ये नहीं कि हमेशा पैसे होंगे. Many people says rich means always money. बहुत सारे लोग कहते हैं धनी होने का मतलब है कि हमेशा पैसा. Big house, बड़े घर. Big car, बड़े कार. Money is good. देखिए पैसा अच्छा है. All those things are good. वो सारी चीजें अच्छी हैं. But it doesn't mean that we have to be have all those things. इसका मतलब ये नहीं कि हम सबके पास वो सारी चीजें होना ही है. Amen. The Bible says. बाइबल कहता है. If you own whole world. अगर आप पूरे संसार को कमा के जीत भी ले. And lose your spirit. और अपने आत्मा को ही गवा दे. No benefit. तो कोई फायदा नहीं. If you have Jesus. अगर आपके पास यीशु है. The Bible says you have everything. तो बाइबल कहता है कि आपके पास सब कुछ है. Amen. There are many people. There are many people. बहुत सारे लोग हैं. Even sometimes they have money. उनके पास कभी पैसा होता है. Even they have. उनके पास. जब उनके पास होता है. They have money. के पास होता है. But still says I don't have. उनके पास होता है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है. Why you are claiming yourself to come to the place from where God already brought you back? तो फिर आप जहाँ से परमेश्वर ने आपको पहले से ही निकाल के बाहर ला दिया है, आप दोबारा उस जगह को में जाने की घोषणा क्यों करते हैं? Take your money. लेकिन कोई भी आपका पैसा नहीं लेगा. Nobody will take the things what you have. जो आपके पास है कोई भी नहीं. So if God says you are rich, so you are rich. अगर परमेश्वर आपसे कहते हैं कि तुम धनी हो, तो आप धनी हो. Amen. Many times people says I am poor. बहुत सारे कई बार लोग कहते हैं कि मैं गरीब हूँ. By thinking. ये सोच कर somebody will give me money. ये सोच कर कि कोई मुझे पैसा देगा. My friends, God already gave us. लेकिन परमेश्वर ने पहले ही आपको दे दिया है. We are rich. हम धनी हैं. We rich. हम लोग धनी हैं. Don't claim, always claim we are rich. हमेशा इस बात की घोषणा कीजिए कि आप धनी हैं. So. क्योंकि बाइबल ऐसा कहता है. Amen. Hallelujah. Hallelujah. People told me I am rich. देखिए लोगों ने कहा कि मैं अमीर हूँ. No, they told me. They always told me I am rich. और देखिए वो हमेशा कहते हैं कि मैं धनी हूँ. So I'm not angry. देखिए मैं गुस्सा नहीं हूँ. Because they are prophesying at me. I praise God for that. I am rich. Hallelujah. क्योंकि वो मेरे को भविष्यवाणी कर रहे हैं. अब मेरे ये अंगीकार करें मैं धनी हूँ. What God has done for me. लेकिन जो परमेश्वर ने The people are telling the same thing, so I have to be happy. और देखिए कि जो परमेश्वर ने मेरे लिए कर दिया है, लोग वही कह रहे हैं, तो मुझे तो कुछ होना चाहिए. People say you are rich. अगर लोग आपसे कहते हो, आपको कहते हैं कि तुम धनी हो. Don't be angry. तो फिर गुस्सा मत होइए. अच्छा, ना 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 पैसा ही सहना की ना हमारा इसको बंचा. Don't say that. Jesus already said we are rich. अब ये मत कहिए कि अरे पैसा ही नहीं है, क्या धनी बोल रहे हो? मुझे ऐसे मत कहिए. यीशु कहता है कि हम धनी हैं. We are rich. हम धनी हैं. Hallelujah. Hallelujah. God has blessed us. परमेश्वर ने आशीष दिया है. Exchange took place in the Calvary cross. Calvary cross से बहुत ही बड़ा अदला बदला हुआ. Great exchange took place in the Calvary cross. Calvary cross से बहुत ही बड़ा और महान अदला बदला हुआ था. Understand the power of cross. उस क्रूस की सामर्थ्य का संकेत. The sixth thing I want to tell you. छठवां बात जो मैं कहना चाहता हूँ. He took my death. कि उसने मेरी मृत्यु को ले लिया. He took my death. उसने मेरी मृत्यु को ले लिया. I was supposed to go. जहाँ पे मुझे जाना चाहिए था. We have to go in the hell. और जब हम सब को वहाँ पे उस नर्क में जाना होता था. He went there. लेकिन वहाँ पे वो यीशु गया. He went in the hell. उस नर्क में यीशु गया. He took my place. उसने मेरी जगह He को took वहाँ your लिया. Place. उसने आपकी जगह को so वहाँ पे लिया. In him, ताकि उसमें होकर We can give the life.
उसमें होकर हम जीवन को पा सकते हैं। लाइफ उसके जीवन को पा सकते हैं। इटर्नल लाइफ अनंत जीवन को पा सकते हैं। हालेलुया। नाउ आई डोंट हैव टू गो देयर। आप मुझे वहां जाने की जरूरत नहीं। आई डोंट हैव टू गो टू हेल। उस नर्क में जाने की जरूरत नहीं है मुझे। आई एम नॉट प्रिपेयरिंग मायसेल्फ टू गो टू हेल। मैं अपने आप को नर्क में जाने के लिए तैयार नहीं कर रहा हूं। Jesus went to the hell. क्योंकि यीशु नर्क में गया। He destroyed the work of hell. उसने नर्क के अधोलोक के काम को नाश किया। ताकि मुझे वहाँ पे जाने की जरूरत नहीं है। Amen. Hallelujah. Hallelujah. I have a different place. अरे मेरे अलग ही जगह है। I'm leaving his life. अब मैं यीशु के जीवन को मैं जी रहा हूँ। My life. उसने मेरे जीवन को लिया। He took my life. उसने मेरे जीवन को लिया। And he gave his life to me. अब उसने अपना जीवन What a great exchange took place in the Calvary cross. अब देखिए उस कलवरी क्रूस पे कितना बड़ा अदला बदला हुआ है। Hallelujah. Hallelujah. And that's why we are celebrating the Resurrection Sunday. Jesus is no more in the tomb. Hallelujah. He resurrected from the dead. Amen. Hallelujah. 2017, I think. 2017, me, my wife, my father, my mom, we were in Jerusalem. We went in the tomb. And in the big letter they written there. He is risen. जीवित हो चुका है। He is no more here. अब वो अब कब्र में नहीं है। He is risen. कि वो जी उठा है। And we also saw the tomb was empty. और हमने भी देखा कि वो कब्र खाली था। Amen. Hallelujah. Hallelujah. We saw from our eyes. और हमने अपनी आँखों से देखा। What I mean to tell you, मैं क्या कहना चाहता हूँ? Jesus resurrected from the dead. देखिए यीशु मरे हुओं में से जी उठा। He is no more in the tomb. और अब वो कब्र में Amen. Amen. John in the Bible, the book of Galatians, chapter 2, verse 20. Galatians. The Paul says, I have been crucified with Christ. It is no longer I have lived, but Christ who lives in me. And I live now the life in the flesh. I live by faith in the Son of God who loves me and gave himself for me. मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ. अब मैं जीवित न रहा. मसीह मुझ में जीवित है और मैं शरीर में अब जो जीवित हूँ वह केवल उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है जिसने मुझे प्रेम किया। No longer I live, Christ live in me. और यहाँ पे कहता है कि अब मैं जीवित नहीं हूँ लेकिन ये मसीह है जो मुझ में जीवित Christ है। live in me. कि मसीह मुझ में जीवित है। The life which you and I we are living is not ours, it's Christ's life because he took our life and we are living his life. Great exchange took place in the Calvary cross. और देखिए कि वो जीवन जो आज आप और मैं जी रहे हैं वो जीवन हमारा नहीं है उसने हमारे जीवन को लिया है और अभी हमें उसका जीवन मिला है और देखिए कितना ही बड़ा वो अदला बदला क्रूस पे हुआ है। Our body might die. हो सकता है कि हमारा शरीर मर जाए। Because it has to die. क्योंकि इसे तो मरना ही है। It's made with dust. क्योंकि ये धूल से बना है। And it mixed with dust. और ये मिट्टी से बना है। Your and my spirit. लेकिन आपकी और मेरी आत्मा का क्या? The people who accepted Jesus as their personal Lord and Savior. और देखिए वे लोग जिन्होंने यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता अपने प्रभु करके माना है. Are living His life. Amen. और वे लोग यीशु के जीवन को जी रहे हैं. John chapter 5 verse 11. यूहन्ना 5 का 11 कहता है. And this is the testimony that God gave us the eternal life, and this life is in His Son. और यहाँ पर यूहन्ना 5:11 कहता है कि उसने उन्हें उत्तर दिया जिसने मुझे जगा First John chapter 5 verse 11. तीसरी मिल जाए तो पढ़ दीजिए पहला यूहन्ना 5 का. He says, and this is the testimony that God gave us eternal life, and this life is in His Son. और यहाँ पे कहता है 5:11 में कि और वह गवाही यह है कि परमेश्वर ने हमें अनंत जीवन दिया है और यह जीवन इटर्नल लाइफ ये कहता है कि उसने हमें अनंत जीवन दिया है and this life is in his son. और ये कहता है कि ये जीवन उसके पुत्र में है. Now listen what the 12 says. अब बार बार क्या कहता है Whoever has the son has life. और जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है. Hallelujah. Hallelujah. Whoever has son has the life. जिसके पास पुत्र है
God does not have life. और जिसके पास यीशु का परमेश्वर का पुत्र नहीं है, उसके पास जीवन नहीं है. We have life, my friends. लेकिन मेरे प्रिय, हमारे पास जीवन है. क्योंकि हमारे पास यीशु है. We have Jesus. हमारे पास यीशु है. This is only the cover. और देखिए ये सिर्फ. His body has to die. और देखिए इस शरीर को मरना है. But our spirit will live forever. लेकिन हमारा आत्मा अनंत काल तक जीवित रहेगा. If you accept Jesus as your personal Lord and Savior. अगर हमने अगर यीशु को अपना उद्धार करता और प्रभु के बारे में तो बाइबल कहता है कि हमारे पास जीवन है. Exchange took place in the Calvary cross. कलवरी क्रूस पे जब हमारा पाप उसमें हुआ है. And in the third day he resurrected from the dead. और देखिए कि वह हमारे पापों के लिए मारा गया, लेकिन तीसरे दिन वह मरे हुओं में से जी उठा. No more in the tomb. और अब कब्र में नहीं. He resurrected. वह मरे हुए से जी उठा. Believes in him has the life. और जो कोई इसे विश्वास करता है उसके पास जीवन है. Verse 13 says, फिर बाइबल कहता है, I write these things to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have the eternal life. मैंने तुम्हें जो परमेश्वर के पुत्र के नाम पर विश्वास करते हो इसीलिए लिखा कि तुम जानो कि अनंत जीवन तुम्हारा है. We are living his life. हम लोग उसके जीवन को जी रहे हैं. We are living his life. के जीवन को जी रहे हैं क्योंकि उसने मेरी मृत्यु को मारा, उसने मेरी जगह को लिया. उस कलवरी क्रूस में तब बड़ा और महान अदलाव बदलाव हुआ. हालेलुया, हालेलुया. God is faithful God. हमारा परमेश्वर विश्वास योग्य परमेश्वर है. सातवां पॉइंट, He laid down his life. उसने अपने जीवन को कुर्बान कर दिया. We can live the victorious life. ताकि हम एक जैवन जीवन को जिए. John chapter 8 verse 37. और यूहन्ना 8 का 37 कहता है. He said, "No, in all these things we are more than conquered through Him who loved us." और यहाँ पे कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम इस बात को जान जाओ कि 8 verse 37. Romans 8:37. Romeo 8:37. Lay down his life. परंतु इन सब बातों पे हम उसके द्वारा जिसने हमसे प्रेम किया है जीवन से भी बढ़कर है. Amen. We are living. He laid down his life so we can live the victorious life. उसने अपने जीवन को कुर्बान किया कि ताकि हम जीवन जीवन को जिए हम लोग जीवन से भी बढ़कर है. 8th point. आठवां पॉइंट. He came to this earth via natural birth. और देखिए वो इस संसार में सामान्य रूप से जन्म लेकर आए. प्राकृतिक रूप से जन्म लेकर आए. We can enter the kingdom of God through the born again or can say spiritual birth. ताकि हम आत्मिक जीवन या नए जीवन को पाकर उसके राज्य में प्रवेश कर सकें. If anybody wants to go to heaven, anybody wants to accept Jesus, then you have to call the name of the Lord. अगर कोई भी अगर उस स्वर्ग में जाना चाहता है, अनंत जीवन में को पाना चाहता है, तो उसने यीशु मसीह के नाम को पुकारना पड़ेगा. John 3:16 says, God loved the world and he gave his only begotten son, and whoever believes in him will not perish but get the eternal life. और देखिए कि यूहन्ना 3:16 कहता है कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उन्होंने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया ताकि जो कोई इसे विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन को पाए. Enter the kingdom of God through the spiritual birth. और देखिए जो आत्मिक आत्मा में नए जन्म को पाने के द्वारा परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करेगा. God is faithful. क्योंकि परमेश्वर विश्वास योग्य है. Last word I want to tell you. और लास्ट जो वर्ड जो वचन जो मैं आपको कहना चाहता हूँ. He came to live in our home. कि वो हमारे घरों में रहने के लिए आए. He came to live in our home. वो हमारे घर में रहने के लिए आए. He came to this earth to live in our home. और देखिए कि वो इस संसार में रहने के आए ताकि वो हमारे घरों में रहे. So we can go through him in his home. ताकि हम उसके द्वारा उनके घर में जाएं. John chapter 14. अगले यूहन्ना 14 में. 2-4 says. और 2-4 में कहता है. That's why the great exchange took place in the Calvary. इसीलिए कलवरी क्रूस में बहुत ही महान और बड़ा अदलाव बदलाव हुआ था. Hallelujah. Great exchange took place in the Calvary. और कलवरी क्रूस में बहुत बड़ा अदलाव बदलाव हुआ था. Jesus is no more in the tomb. यीशु अब उस कब्र में नहीं cross है. Cross is not simple. और जो क्रूस है वो कोई साधारण Great सा चीज नहीं exchange है. Exchange took place in the Calvary. और उस कलवरी क्रूस में बहुत ही बड़ा अदला बदली हुआ. And for us is the power of God. और हमारे लिए वो क्रूस परमेश्वर का सामर्थ्य है. Amen. Amen. Let's all stand to our feet.